अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़ लो। अऊज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखो, वश्शम्सि वضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها। इसमें दो जगह पर आप देखें ना कि एक वज़ुहाहा और एक तलाहा। ठीक। वश्शम्सि वضحاها वضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها। बस इसमें याद रहेगा ना कि इसमें जितनी मर्तबा कहोगे ना वضحاها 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 وضحاها وضحاها تلاها وضحاها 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 والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها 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 وضحاها تلاها والشمس وضحاها وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها। अब जितना यानी साफ करके ना खूबसूरत पढ़ के बंदा पढ़ सकता है ना इसको, उतना ही थोड़ी आवाज़ को बुलंद करो और सांस को खींच लो और एक बड़ी ही खूबसूरत अंदाज में और मजबूत करके इसको पढ़ के लाओ। किस तरह पढ़ेंगे? والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها إذا تلاها تلاها बिल्कुल स्मूथ सा, आप बिल्कुल आराम से नीचे ले जाओ। والقمر إذا تلاها والشمس والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها। ये दो क्लियर होगी ना।
ठीक हो गया। वश्शम्सि वضحاها, एक थोड़ा सा ये हा के अंदर जो है ये भी तो करना है, इसको पहले किस तरह करें? वश्शम्सि वضحاها वल्क़मरि इज़ा तलाहा। माशाल्लाह, इतना हो गया। अब वन्नहारी के अंदर क्या है? तलाहा। अब इसका आपस में हम राब्ता करते हैं। किस तरह राब्ता करेंगे पिछली का अगली के साथ? देखो भाई हम किस तरह मिलाएंगे, देखो। वश्शम्सि वضحاها वल्क़मरि इज़ा तलाहा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। अब करो। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। फिर क्या होता था? वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। फिर कहो। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। इक़रा। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। जल्लाहा जल्लाहा। देखो। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। अब तीनों आयतों को हम किस तरह पढ़ेंगे? दो तो याद हो गई थी, वज़ुहाहा, तलाहा, वन्नहारी इज़ा जल्ला। अब किस तरह पढ़ेंगे? वश्शम्सि वضحاها वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। ठीक हो गया। अब इसके बाद वाली जो आयतें हैं वो इंशाअल्लाह हम अगली जब मजलिस करेंगे, अगली आयत इंशाअल्लाह जब हम अगली मजलिस करेंगे, अगला जब सबक होगा हम इंशाअल्लाह, तो उसके अंदर हम जो है वो आपके सामने पेश करेंगे। अब तक के लिए इतना काफ़ी है। उम्मीद करता हूँ कि हमारी इस मशक़ से और इस चीज़ से दूसरे भाइयों को ज़रूर फ़ायदा होगा। हम ये सिलसिला शुरू करने लगे हैं, बस दुआ कीजिए कि अल्लाह वक़्त दे और वक़्त भी हमारे पास हो और हिम्मत भी हो, तो इंशाअल्लाह भी ये 2-4 चीज़ें यानी 2-4 आयतें इस तरह आपके सामने पेश करते रहेंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो इंशाअल्लाह जल्दी आपकी खिदमत में पेश की जाएगी। ये इससे अगली जो आयत हैं कि हम उनको किस तरह पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। एक मरतबा फिर मैं अपने साथी से कहूँगा कि वो आपके सामने फिर पढ़ दे। जी पढ़ दो। वश्शम्सि वضحاها ये वज़ुहाहा छोड़ दे तो फिर दफ़ा फिर करो। वश्शम्सि वضحاها वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।